दोस्तों, क्या आपको पता है अमेज़न जंगल विश्व का सबसे बड़ा जंगल है। इसे पृथ्वी का फेफड़ा भी कहा जाता है। पूरे विश्व की 10% जीव जंतु की प्रजातियां अमेज़न जंगल में ही पाई जाती हैं। यहाँ लगभग 16,000 पेड़ों की प्रजातियां हैं और यह जंगल दुनिया की 20% ऑक्सीजन का निर्माण करता है। ऐसा कहा जाता है कि यह जंगल कई करोड़ों साल पुराना है। इसका अस्तित्व 5.5 करोड़ साल से है। क्या आप यह जानते हैं कि अमेज़न जंगल को एक राष्ट्र घोषित कर दिया जाए तो यह दुनिया का 9वां सबसे बड़ा राष्ट्र होगा। यह जंगल 21 लाख वर्ग मील में फैला हुआ है। अमेज़न के जंगल कोलंबिया, वेनेजुएला, ब्राजील और पेरू तक फैले हुए हैं। यह जंगल इतना बड़ा और विशाल है कि सूर्य की किरण यहाँ की भूमि तक नहीं पहुंच पाती है। विश्व का सबसे बड़ा सांप ग्रीन एनाकोंडा भी यहाँ